गाइस आज का हमारा विज़िट है पाकिस्तान मोनूमेंट इस्लामाबाद। ठीक है, तो अब हम लोग इसका पूरा विज़िट करेंगे। इसकी जो फुल वीडियो है ना गाइस वो लगी हुई है मेरे वीडियोस में ना, जाके आप उसकी फुल वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, बड़ी ज़बरदस्त सी वीडियो बनाई है, बड़ा आप लोग प्यार दे रहे हैं तो ये चीज़ें बन रही हैं, वरना ये चीज़ें कहाँ बनती हैं भाई, प्यार के बगैर ये चीज़ें नहीं बनती। तो फुल वीडियो जाके देखें, बड़ी डिटेल से मैंने बनाई है।